ओके, वेलकम टू न्यू वीडियो। इस वीडियो हम बात करने वाले हैं कुछ होनिस्टा V9 की सेटिंग्स के बारे में। काफ़ी अच्छे नए नए फीचर्स आए हुए हैं और इसमें आप iOS 17.4 इमोजी भी यूज कर सकते हैं और साथ ही में कुछ iOS रियल फॉन्ट भी आप यूज कर सकते हैं। और साथ ही में मैं आपको कुछ सेटिंग्स बताने वाला हूं जो नए नए फीचर्स हैं उसको आप कैसे यूज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये करना है कि मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ से आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। जैसे आप ज्वाइन करोगे उसके बाद यहाँ पर मैंने होनिस्टा V9 64 बिट का एप्लीकेशन दिया है, इसको आपको सिंपल से डाउनलोड कर लेना है। एक और फाइल आपको डाउनलोड करने की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है DC न्यू मटेरियल फाइल। ये एक जिप है, इसको आपको सिंपल से डाउनलोड कर लेना है और फाइल में एक्सट्रैक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप अपने होनिस्टा एप्लीकेशन को ओपन करिए। तो यहाँ पर हमने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। उसके बाद देख सकते हैं कि अभी जो हमारा होनिस्टा एप्लीकेशन है वो बिल्कुल सिंपल दिख रहा है, एक इंस्टाग्राम के जैसे। देन उसके बाद अभी इसमें डेवलपर का भी ऑप्शन नहीं आएगा अगर आप होम पेज पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। सेटिंग पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर बग्स फिक्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देन आपको नीचे सबसे मिलेगा रिप्लेस सर्वर कॉन्फ़िग, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको उस फाइल को ढूंढना है जो आपने अभी डाउनलोड किया, जो मैंने फाइल मटेरियल दिया है। तो यहाँ पर मैंने इस पर क्लिक किया और इस पर क्लिक किया, देखिए ये आ गया ना। अब यहाँ पर 520 KB का होनिस्टा सर्वर है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको यस पे क्लिक कर देना है और रीस्टार्ट एप्लीकेशन करना है। सक्सेसफुल हो गया है रिप्लेस। तो यहाँ पर हम देखिए जैसे होनिस्टा को दोबारा ओपन किए हैं, पूरा इसका जो है चेंज हो गया लुक, ठीक है। इंटरफेस जो है पूरा चेंज हो गया और यहाँ पर देख सकते हैं रील का, नोटिफिकेशन का, सारे ऑप्शन अलग अलग हो गए हैं। और साथ ही में यहाँ पर आपको नोट भी लिखने को मिलता है और सॉन्ग भी लगा सकते हैं। और यहाँ पर ऐड इंटरेस्ट करके आप ऐड कर सकते हैं जो आपको इंटरेस्ट लगता है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये जो हाईलाइट है इसका भी आइकन चेंज हो गया है, ठीक है। और नीचे देखिए ये नोटिफिकेशन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ब्लैक कलर का हो गया, ये काफ़ी ज़्यादा कमाल का लग रहा है, ठीक है। और उसके बाद आप अब इस पोस्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। ये वाले पे क्लिक करके आप डाउनलोड पोस्ट कर सकते हैं। डाउनलोड पोस्ट कवर इमेज, इसका जो कवर इमेज रहता है वो कर सकते हैं और रीपोस्ट भी यहीं से कर सकते हैं। सो पेज प्रोफाइल क्लिक कर सकते हैं। पेज का मतलब ये प्रोफाइल जो है डायरेक्ट खुल जाएगा इनका, किसी भी पेज का, ये कर सकते हैं, ओके। सो उसके बाद यहाँ पर देखिए ये वाला एक है AI चैटबॉट, ये मिलता है आपको। देन दोबारा से आपको सेटिंग पे क्लिक करना है और थीम एंड UI पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर इमोजी टाइप पे क्लिक करके आपको iOS 17 इमोजी पैक पे क्लिक कर देना है और डाउनलोड कर लेना है, ओके। उसके बाद यहाँ पर मैंने ऑलरेडी कर रखा है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको ऐप फॉन्ट पे क्लिक कर देना है नीचे। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर फ्रॉम लोकल स्टोरेज पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद देखिए मैंने एक iOS फॉन्ट वाला फोल्डर दिया है ना, इस पर आपको क्लिक करके सबसे नीचे जाना है और यहाँ पर iOS सेमी बोर्ड लिखा है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं जो आपका फॉन्ट है वो ऐड हो चुका है इसमें। देन उसके बाद आपको दोबारा से नीचे देखिए लिखा है ऐड स्टोरी फॉन्ट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। देन दोबारा से आपको फ्रॉम लोकल स्टोरेज पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जितने फॉन्ट हैं सभी को आपको आज सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट कर लेना है पूरा। उसके बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन को बैक करके दोबारा से ओपन करना है, आई मीन रीस्टार्ट करना है। देन उसके बाद आप जैसे एप्लीकेशन को ओपन करोगे इसमें सारा कुछ सेट हो गया है अब, ठीक है। इसके अलावा आप सेटिंग पे क्लिक करके देख सकते हैं यहाँ पर आपको टूल्स में मिल जाता है AI का। इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन में जाके आप देख सकते हैं एक्टिवेशन वैलेंटाइन मेंशन स्टिकर, ठीक है। वैलेंटाइन वाला स्टिकर जो है वो आएगा, ओके। उसके बाद यहाँ पर एक्टिवेशन ऑफ द गेम विथ इमोजी इन डायरेक्ट, जब कोई गेम वगैरह रहेगा तो इसमें इमोजी आएगा, इसको आप भी इनेबल कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारे हैं। एक्टिवेशन ऑफ लोकेशन सेंडिंग इन डायरेक्ट मैसेज, मतलब वहाँ पर लोकेशन वाला भी ऑप्शन आएगा जब आप मैसेज करोगे, सेंड करोगे कुछ भी, ठीक है। एक्टिवेटिंग द राउंडिंग ऑफ ऐड टू स्टोरी कॉर्नर, राउंडिंग स्टोरी वाला कॉर्नर आएगा। और एक्टिवेट इन द 60 सेकंड ऐड टू स्टोरी ऑप्शन, 60 सेकंड की स्टोरी आप कर सकते हैं, ओके। इसके अलावा और भी हैं जो मेन है, मैंने आपको वो बता दिया। उसके बाद स्टोरी पर क्लिक करके और देख सकते हैं यहाँ पर एक्टिवेशन न्यू एनिमेशन व्हेन स्क्रॉलिंग टू द नेक्स्ट स्टोरी, स्क्रॉलिंग करेंगे तो न्यू एनिमेशन के साथ आएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको अब दिखाता हूँ। यहाँ पर जिस एप्लीकेशन को एक बार दोबारा रिस्टार्ट कर लेते हैं, ओके। सो यहाँ पर हमने एप्लीकेशन को स्टोरी कर लिया, यहाँ पर हम स्टोरी देखते हैं। उसके बाद हम साइड करते हैं, देख सकते हैं कि नए तरीके से आ रहा है एनिमेशन, ठीक है, मतलब साइड में। और आप इंस्टाग्राम मेन वाले में देखते हैं तो उसमें किस तरह का एनिमेशन आता है, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पर हम रील पे क्लिक करते हैं और देख सकते हैं यहाँ पर हम शेयर पे क्लिक करके ऐड स्टोरी कर सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पर मैसेज सेक्शन में जाना है। उसके बाद यहाँ पर आस्क मेटा AI मिल रहा है, आपको जो पूछ सकते हैं। और यहाँ पर नोट्स में जो है आप म्यूजिक लगा सकते हैं और साथ में चैट भी
मेंशन कर सकते हैं किसी को भी, ठीक है। यहाँ पर देखिए मेंशन कर देंगे, इस तरीके का लगेगा और साथ ही मैप भी मिलता है। और यहाँ पर हम इस पर क्लिक करते हैं और प्लस के आइकन पे क्लिक करके स्टिकर, लोकेशन और इमेजेस, सेव प्रोफाइल ये सब कर सकते हैं, रिप्लाइज, ठीक है। और यहाँ पर चेंज वॉइस कर सकते हैं और भी शो डिलीटेड मैसेज, इस पर भी आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बैक करते हैं और यहाँ पर हम कोई भी इस पोस्ट को लगाते हैं। मान लीजिए यहाँ पर स्टोरी पर हमने इसको ऐड कर दिया। स्टोरी पर ऐड करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कि स्टिकर पे क्लिक किया मैंने, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम कोई भी फोटो ले लेते हैं। मान लीजिए पीछे का बैकग्राउंड हमें चेंज करना है, सो यहाँ पर हमने ये बैकग्राउंड फैलाया। उसके बाद यहाँ पर टाइप करके रखना है और साइड में कर देना ऐसे, ठीक है। ये देखिए आईफोन के जैसे आ गया, आप पीछे का बैकग्राउंड भी चेंज हो गया, बिल्कुल आईफोन के जैसे लग रहा है। अब आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं। और साथ ही में मैं आपको यहीं पर चलिए इमोजी और फॉन्ट भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमने लिखा आकाश, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर लिख देता हूँ जय श्री राम, ओके। सो यहाँ पर देखिए फॉन्ट, ये वाला फॉन्ट आया फर्स्ट, ठीक है। और उसके बाद सेकंड आया, थर्ड आया, फोर्थ आया, कई सारे तरीके के हैं। देखिए नए मॉडल का फॉन्ट आ गया है, ठीक है। आप कोई भी यूज कर सकते हैं, ज़्यादातर लोग ये वाला यूज करते हैं, तो यहाँ पर हमने ये वाला यूज किया। और चलिए अब इमोजी भी इसमें हम यूज कर देते हैं, क्योंकि हमने इमोजी भी ऐड कर रखा है। तो यहाँ पर ये वाला हमने इमोजी ऐड किया। अभी देख सकते हैं कि इसमें नहीं है, बट कोई ना, अभी देखिएगा। ये देखिए iOS वाला इमोजी आ गया है कि नहीं, बताइए। यहाँ पर हमने ये वाला लगा दिया, चलो भाई ये भी है, मस्त है। बस आप स्टोरी डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं। एंड हाँ गाइस, उसके बाद यहाँ पर होम पर इस पर क्लिक करके रखेंगे तो देखिए यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन आ गया, ओके। तो यहाँ पर गो टू डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर मेटा कन्फिग सेटिंग पे जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है स्टोरेज वीडियो स्टिकर माइग्रेशन, ठीक है। आपको ये सर्च करना है, दो सेटिंग आपको पता ही है। और स्टोरी रीशेयर स्टिकर, इसको भी सर्च करना है और आपको इन दोनों को, तीनों को इनेबल कर देना है। आप इस सेटिंग को आप जैसे इनेबल करोगे, इसके ऊपर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है होनिस्टा का, तो उसको भी आप जाकर एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। आई बटन में मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर चलिए मैं कोई भी रील लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये iOS के जैसे क्या सच में लगता है या नहीं लगता है, राउंड एज वाला स्टोरी, ठीक है। तो सो यहाँ पर गाइस मैं एक स्टोरी लगा रहा हूँ, तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं ये राउंड एज वाला स्टोरी बिल्कुल लग गया है और काफ़ी कमाल का लग रहा है, केवल होनिस्टा ही, ठीक है। यहाँ पर हमने होनिस्टा ही खोल रखा है और कोई एप्लीकेशन नहीं खोल रखा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। जो मेन फीचर्स सेटिंग मैंने आपको बताया, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो शेयर कर दें। आज बस इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।